अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल चाल है। मेरा नाम है मोहम्मद अनीस और आप देख रहे हैं अनीस राई व्लॉग्स। जैसे कि मैंने कल वीडियो एक अपलोड की थी, ग्रीन ट्रैक्टर जो स्कीम है हुकूमत पंजाब की, उसकी कुरानदादी का ऐलान किया उसकी कुरानदादी का ऐलान किया गया था कि 16 सितंबर बरोज़ मंगल उसकी कुरानदादी होगी। लेकिन रात को दोबारा अपडेट ये आई कि वो कुरानदादी जो है वो कैंसिल कर दी गई है। मैंने ज़रूरी समझा कि आप तक ये मैसेज पहुँचाना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आपको पहले इन्फॉर्म किया था इसके बारे में। तो इंशाअल्लाह अब जैसे ही कोई नई तारीख आएगी तो आपको अपडेट किया जाएगा। फ़िलहाल वो तकरीब जो है वो कुरानदादी जो है वो मनसूख कर दी गई है। अल्लाह हाफ़िज़।